हाय गाइस, आज हम इस वीडियो के अंदर कफलिफ्ट प्लस सिरप के बारे में बात करेंगे, जिसके अंदर एमरोक्सोसोलिन, हाइड्रोक्लोराइड, बुटीपेनिन, टर्बुटालिन, सल्फेट मेंटल कंटेंट पाया जाता है। यह सिरप का ज्यादातर उपयोग बड़ों और बच्चों दोनों में किया जाता है। जैसे कि किसी भी तरह की अगर खांसी हो जाना, अगर कफ जम जाना, बलगम हो जाना, उस दौरान जिस बलगम को अगर निकल न पाए पेशेंट, तो उस दौरान यह सिरप से बलगम को निकाला जाता है गाइस। इस सिरप की अगर हम डोजेज की बात करें तो दिन में 3 टाइम 10-10 ml पेशेंट को दिया जाता है गाइस। यह सिरप की अगर हम एमआरपी की बात करें तो 80 से लेकर 100 तक की रेंज में आपको मिल जाता है। इसकी अगर हम क्वांटिटी की बात करें तो 60 ml की क्वांटिटी में यह सिरप को पाया जाता है। और ऐसी यूनिक वीडियो की जानकारी के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, फॉलो करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू गाइस।